हेलो देयर ब्यूटीफुल पीपल, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए एक और बहुत ही मुफीद वीडियो। इसमें मैं आपको खांसी का सिरप बनाने का तरीका बताऊंगी। इसमें ऐसी चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं जो बच्चों के लिए और बड़ों के लिए खांसी में बहुत ही मुफीद हैं। बहुत पुरानी खांसी हो और या बिल्कुल आपकी जो मौसमी खांसी होती है उसमें ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये मेरे पास एक प्यारा सा बच्चा मीरे ज़ैनब है, इसके लिए ये खांसी का शरबत तैयार हुआ है। वाओ, पहले पियो ना। वाओ, यम्मी। सिरप में जो चीज़ें शामिल की जाएंगी वो है खसखास इसमें जाएगी 5 तोला। कलौंजी इसमें शामिल की है मैंने 2 तोला। ये जड़पान इसमें जाएगी 2 तोला, जड़पान 2 तोला। मलट्ठी 100 ग्राम, जड़पान इसमें जाएगी 2 तोला। इसी तरह ये अनाब इसमें जाएंगे 2 तोला, सौंफ 100 ग्राम और ये बनफशा इसमें जाएगा 5 तोला। इसमें मैं शामिल कर रही हूँ 3 लीटर पानी। अब इसको अच्छे से डिप करके पानी में रख दें रात भर के लिए और उसके बाद फिर आप इसको ढक के रख दें। सुबह उठ के देखेंगे तो इस हालत में ये आपको चीज़ें बहुत अच्छे से भिगी हुई मिल जाएंगी। पानी के अंदर इसका सारे के सारे जो असरात हैं वो सारे के सारे पानी में चले जाएं। और सुबह आप इसको जोश दिलाएं और इसको अच्छे से पकाएं। ढक्कन लगाने के बाद आप इसको स्लो हीट के ऊपर रख दें। जब इसमें से 3 किलो की जगह 2 किलो पानी रह जाए, ये देखें ये बिल्कुल स्लो हीट पे पक के इस टाइम पे ये 2 किलो पानी रह गया है। किसी भी छलनी के साथ, किसी भी कपड़े के साथ आप इसको पुन लें, पानी है वो निकाल लें। अच्छे से दबा कर इसका पानी जो है वो निकाल लें। हाथों से अच्छे से मसल के दबा के आप इसका पानी, इसका जो अंदर से जो रस है इसका अच्छे से निकाल लें। ये देखिए मैंने इसको बहुत अच्छे से पुन लिया है। ये देखिए पुनने के बाद आपके पास ये पानी जो है, अब ये आपका पानी जो है इसको आप चूल्हे पे चढ़ाएं। इसको भी एक बार आप अच्छे से पुन लें दोबारा, ताकि कोई चीज़ रह ना जाए अंदर। अब आप इसको चूल्हे पे चढ़ाएं और इसके अंदर चीनी शामिल करें 1 kg। अब चीनी का दाना जो है वो मेल्ट होने दें और इसके बाद स्लो हीट पे इसको पकाएं। अब आप इसको पकाते जाएं और बस चेक करते जाएं। अब ये देखें बबल्स बनना शुरू हो गए हैं। इस टाइम पे ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है ये सिरप। चम्मच से इस लिक्विड को ड्रॉप करेंगे तो ये थोड़ा रुक के नीचे गिरेगा। इसका मतलब ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अब आप इसके अंदर नींबू का रस डाल दें। ये मेरे पास फ्रीज़ किया हुआ नींबू का रस था, ये मैंने 1 कप के बराबर इसमें डाल दिया है। अब इसको मज़ीद थोड़ी देर और पकाएं। इससे जो आपका ये सिरप है ये कभी जमेगा नहीं नींबू डालने से और ख़राब नहीं होगा, इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। ये देखें ये बिल्कुल तैयार है। ये अब थोड़ा सा नींबू डालने से थोड़ा सा पतला हो गया है। अब आप इसको मज़ीद पकाएं और ये देखें अभी जो ड्रॉप गिरेगा थोड़ा ठहर के और रुक के गिरेगा, थोड़ा तार बना के नीचे गिरेगा। अब ये बिल्कुल तैयार है। अब इसको आप ठंडा करें। ये देखिए ठंडा हो चुका है। इसको ठंडा करें और बॉटल्स में या किसी भी चीज़ में आप भर के रख सकते हैं। ये देखें ये इस टाइम पे ठंडा हो चुका है और अब इसको मैं किसी भी बॉटल में भर के रख लूँगी। ये मैंने कलरफुल सी बॉटल ली है, इसमें मैं डाल रही हूँ। ये देखिए कितना ज़बरदस्त सिरप जो है वो आपका तैयार है घर में। बहुत फ़ायदेमंद है बच्चों के लिए, बड़ों के लिए। ये पुरानी खांसी को भी ठीक करता है। ये देखिए मेरे ज़ैनब सिरप पी रही है। बोलो। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बच्चों और अच्छी मेडिसिन पिए। हाँ। बच्चों यम्मी मेडिसिन पिए। यम्मी। ठीक है। और